Hi guys, welcome to the next video in this daily LRDA practice series. First, pause this video, try the set yourself and then proceed on with the rest of the solution. Now, let's start reading the set. This is again a previous year problem, right? So, we'll be covering a lot of previous year problems in the next few videos, right? All the good problems. Let's start reading this. So, company administers a written test comprising of three sections of 20 marks each. DI, written English, WE, and general awareness, GA, right? So these are the three sections, and each of these three sections are of 20 marks each. A composite score for a candidate out of 80 is calculated. Remember, 80, 20 plus 20 plus 20, 60 hona chahiye tha, but 80 hai. Kyun hai? We'll note this in a little while. So out of 80 is calculated by doubling her marks in DI and adding it to the sum of her marks in the other two sections, right? So, DI ka jo bhi marks aayega, isko kya karna hai, aapko double karna hai. And work experience in GA ka, straightforward jo bhi marks hai, usko lenge and we'll be adding all these. So, obviously, phir aapka total jo marks ban jayega, 80 ho jayega, right? Because for 20 hai, 20 into ka 2, 40, 40, 20 and 20 will turn out to be 80. So, 80 is a maximum composite score a person can actually get. Now, candidates who score less than 70% marks in two or more sections. Now, what is 70% of these maximum marks? So, 20, 20, 20 hai. Right? 20, 20, 20. 20 ka 70% is 40. So, what this line is saying is, candidates who score less than 70% marks or 14 marks, less than 14 marks in two or more sections are disqualified. Right? So, koi bhi ek candidate hai, uska do section mein, two or more section mein, 14 से नीचे हो गया, 14 चलेगा आपको, less than 14, 14 से नीचे अगर दो section में हो गया, then those candidates will be disqualified. From among the rest, the four with the highest composite scores are recruited. So, eliminate करने के बाद, जो भी आपके बचेंगे, उसमें से जो four highest scorers होंगे, right, उनको हम क्या बोलेंगे, they will be recruited, right. 10 candidates appear for the written test, their marks in the test are given below, right. So, there are these 10 candidates, from Ajay Bala, Chetna, Danish, Esther, Falak, Geeta, Harini, Hindu and Jatin. Kuch obviously scores aapke missing hai, that is given in the next part. Some marks in a table are missing, but the following facts are right. So we have these additional conditions and obviously on the basis of this, we'll have to figure out a certain bit of information. Right, so first things first, pehle jitna table aapko directly diya hua hai, I'll go ahead and write down the composite score if possible. Then I'll start reading the statement. जैसे there are a few people जिनके लिए मेरे को काफी values पता हैं, मतलब जैसे चेतना है, चेतना हो गया, Esther है, फलक है. For these three people, total score is already there. So let's just quickly calculate this. Also, what I can simply do is ये double double करके रख लेते हैं. So adding will be easier. So 8 का double 16, then 19 is 38. Now also इसका total कितना हो जाएगा? 38 plus 12 is 50, 54. Then Danish ka 8 ka double 16, ye nahi pata hai, 12 ka double 24, yahan add kar sakte hai, 24 plus 16 is 40, 40 and 18 is 58, so this is 58, then 15 ka double is 30, 30, 10 is 40, 47, 14 ka double is 28, 5 ka double is 10, that's all. That's the most amount of work we can do without reading the statement. So, currently information apne paas hai. Now, let's start reading these statements one by one very carefully. Because jo bhi crux hoga in these statements mein usse hoga. First part, no two candidates have the same composite score. Beautiful. So, jo bhi composite score aapka calculate hoga, jo bhi hai ya phir jo bhi calculate hone wala hai, all the composite score of all these 10 candidates are actually different. So, koi bhi composite score repeat nahi hone wala hai. We'll keep this in mind and the first statement is obviously used. Second, Ajay was the unique highest scorer in WE, right? Written English. Ajay was the unique highest scorer. Highest scorer bhi hona hai aur unique bhi hona hai. Matlab, baaki kisi ka Ajay ka work experience, sorry, work experience nahi, WE, written English, uska jo score hai, match nahi karna chahiye. Ajay ka ekdam unique hona chahiye aur highest bhi hona chahiye. To agar aap currently dekho, work experience mein maximum kitna aa sakta hai? 20 aa sakta hai. Right, यहाँ पे currently इस column में अगर आप देखोगे तो 18 already है, तो 18 से अजय का highest होना चाहिए, मतलब ज़्यादा होना चाहिए, unique होना चाहिए, तो अभी 18 से ऊपर दो possible values है, it can either be 19 or it can be 20, दोनों possible values है, we'll have to take them. Now,
कहीं ना कहीं मैं कॉम्पोजिट स्कोर की भी वैल्यू बोल सकता हूँ. दे विल बी टू पॉसिबिलिटीज, बट येस वी कैन गो एड एंड राइट दैट डाउन. जैसे अजय का कितना हो जाएगा, 16 + 16 32, 32 and 19, 32 and 19 इज 51. सो आइदर इट इज 51 और एक ज़्यादा, दैट इज 50. दो पॉसिबल वैल्यूज हैं अजय के कॉम्पोजिट स्कोर, राइट. तो दिस स्टेटमेंट इज ऑल्सो डन. Then among the four recruited, so basically the four people will be recruited. Four people are recruited. Among them, Geeta has the lowest composite score. Now what about Geeta? Geeta is actually recruited. So tick kar dete. So Geeta will be selected. We know recruited. Geeta has the lowest composite score. अब currently मैं बोल नहीं पाऊंगा ना कि Geeta का कितना होना चाहिए. Lowest होना चाहिए. तो मैं भी बाकी तीनों का मेरे को देखना पड़ेगा कि कितना चल रहा है score. So for the time being, I'll keep the statement on null. Geeta has the lowest composite score, but Geeta is recruited. That is definitely known to us, right? So this part is actually left to figure out. Okay, fourth point. Indu was recruited. Indu was recruited. Okay, fair enough. So Indu recruited hai. Ab dono mein score aapka missing hai. Bahut zyada kuch kar nahi sakte. Just put a tick mark to show that Indu was recruited. Right. So essentially, we are looking for this four people who are actually recruited. Okay. Then Danish, Harini, Indu. Danish, Harini and Indu have scored the same marks in GA. Now this is interesting. Danish ka, Harini ka and Indu ka GA mein same score hai. Right, that is given to us. Okay. Then statement is done, right. Sixth point, Indu and Jatin. Indu and Jatin both scored 100%. 100% matlab 20 marks. Indu and Jatin both scored 20 marks in exactly one section, and Jatin's composite score was 10 more than Indu. Now for Jatin this becomes very easy because Jatin has to score 100% in exactly one section. So Jatin ka to ye do section mein 100% hai hi nahi, full score nahi hai. To full score kahan hoga, DI mein hoga. So that means Jatin has actually scored 20 here. और 20 की जगह इसको मिलेगा कितना, उसका डबल, दैट इज 40. सो आई कैन गो अहेड एंड कैलकुलेट द कंपोजिट स्कोर फॉर जतिन. सो 40 एंड ये कितना हो गया 30, दैट इज 70. ऑल्सो दिस वॉज से देयर दैट जतिन कॉम्पोजिट स्कोर वॉज 10 मोर देन इंदु. तो इंदु का कॉम्पोजिट स्कोर कितना हो जाएगा, 10 लेस, दैट इज 60. तो ये भी पता चल गया. नाउ इंदु के लिए भी ये कंडीशन ट्रू है. वॉट, इंदु हैज स्कोर्ड 100% इन एग्जैक्टली वन सेक्शन. नाउ इंदु का वो 100% कहाँ पे होगा, विल हैव टू फिगर दैट. ऑल्सो इफ यू लुक क्लोजली, इंदु इज रिक्रूटेड विथ 60 मार्क्स, राइट. एंड जतिन ऑल्सो सैटिस्फाई दिस क्राइटेरिया. इसका दो सेक्शन में क्या है, जैसे डब्ल्यू ई, इसका एक्चुअली तीनों में, किसी एक में भी आपका 70 से लेस तो है नहीं. तो ऐसे लोग जो 70% मार्क्स इन टू और मोर सेक्शन है डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे. तो जतिन का वो तो क्राइटेरिया मीट हुआ नहीं, मतलब ये तो 70% से ऊपर ही है, ठीक है. ऑल्सो इंदु अगर रिक्रूट हुई है विथ 60 मार्क्स एंड जतिन इज विथ 70 मार्क्स, उससे ऊपर है, तो जतिन विल ऑब्वियसली बी रिक्रूटेड, ये भी हम बोल सकते हैं, राइट. आई होप दिस पार्ट इज क्लियर. ऑल्सो इफ आई लुक, अभी इंदु के लिए वो फिगर आउट करना बाकी है, बट इफ आई लुक क्लोजली टू एस्टर, एस्टर का ना काफ़ी बड़ा स्कोर है, 70, 60 और 58. अब 58 में मैं क्या चेक करूँगा, एस्टर कैन बी क्वालिफाइड और नॉट, कैसे चेक करें. देखो एस्टर का पहले तो 18 एंड 16 दोनों में 14 से ज़्यादा है, तो डेफिनेटली क्वालिफाई हो सकती है, बट कॉम्पोजिट स्कोर के बेस पे देखना पड़ेगा. नाउ गीता अगर देखो, इंदु और इसका तो आपको 60-70 पता है, गीता का आपको नहीं पता कॉम्पोजिट स्कोर, बट ये बोल रखा है कि गीता was recruited, right? Geeta was recruited. Now Geeta का जो मेरा maximum आ सकता था वो कितना आता, 28 plus 6, that is 34. 34 plus, अगर पूरा भी होता है यहाँ पर 20 भी होता, तो 34 plus 20, 54 आता. तो Geeta का maximum possible जो composite score हो सकता है वो 54 हो सकता है. Now if you look at Esther, 14 से ऊपर तो दो section में है ही उसका, शी कैन बी रिक्रूटेड. और कॉम्पोजिट स्कोर के बेस पे देखोगे तो एस्टर का 58 गीता के मैक्सिमम पॉसिबल से भी ज्यादा है. आई होप दिस क्लियर. गीता का मैक्सिमम पॉसिबल जो भी हो सकता था उससे तो ऑलरेडी ज्यादा है. तो अगर गीता रिक्रूट हुई है तो एस्टर भी डेफिनेटली रिक्रूट हुई होगी. सो एस्टर इज एक्चुअली द फोर्थ पर्सन हु विल बी रिक्रूटेड. थोड़ा सा लॉजिकली इसको सोच सकते हैं. तो नाउ आई हैव द फोर पीपल हु आर एक्चुअली गेटिंग रिक्रूटेड. Now coming back to Indu, ये इंदु वाला पार्ट.
इंदु भी वो एक पर्सन है जिसने 100% स्कोर करा एक पर्टिकुलर सेक्शन में. नाउ व्हाट दैट सेक्शन कैन बी, लेट्स ट्राई टू फिगर दैट आउट. तो इट कैन आइदर बी डी आई और इट कैन बी जी. नाउ लेट्स से द मैक्सिमम इज एन डी ए. तो लेट्स से यहाँ पे 20 है, राइट. लेट्स यूज अ डिफरेंट कलर टू शो दिस. लेट्स से यहाँ पे कितना है 20. नाउ इसको स्कोर कितना मिलेगा 40. 40 प्लस 8 इज 48. नाउ 48 के बाद यहाँ पे कितना बचेगा 60 माइनस 48, दैट वुड बी 12, राइट. नाउ द प्रॉब्लम विद दिस 12 इज दैट इंदु इज वन ऑफ दोस पर्सन हु इज रिक्रूटेड, राइट. सो इंदु रिक्रूटेड है, तो इंदु का दो सेक्शन में, दो या दो से ज्यादा सेक्शन में क्या होना चाहिए, 14 से नीचे नहीं आना चाहिए. बट अगर आप यहाँ 20 रख रहे हो तो यहाँ 12 आ रहा है. एंड इफ यू लुक क्लोजली, डब्ल्यू और जी ए दोनों सेक्शन में उसका 14 से नीचे हो रहा है. That means, that simply means कि जो हमारा basic assumption था that कि जो maximum उसका जो 100% आ रहा है वो DI में आ रहा है, that is wrong. क्योंकि DI में अगर 20 रख रहे हैं तो GA में 12 पहुंच रहा है और दो section में उसका 14 से नीचे हो जा रहा है. And then I can go ahead and say कि यहाँ पे 20 नहीं होगा और obviously फिर यहाँ पे 12 भी नहीं होगा. Then फिर किस में maximum आया होगा, then आपको पता चल जाएगा maximum आएगा आपका इसमें, किसमें, GA में. तो यहाँ पे 20 बन जाएगा, राइट. एंड बिकॉज यहाँ 20 आ जाएगा तो फिर हम यहाँ का स्कोर निकाल सकते हैं डेफिनेटली. तो ये कितना है, 28 है ऑलरेडी. 60 माइनस 28 वुड बी 32. 32 कैसे आएगा, इसके स्कोर को डबल करके आएगा, राइट. तो यहाँ पे कितना आया होगा, 16 आया होगा और उसकी वजह से यहाँ पे 32 मिला होगा. आई होप दिस इज क्लियर. ऑल्सो मेरे को तुरंत से दिखेगा कि ये तीनों जगह मैंने एक्स लिखा था. क्यों लिखा था, बिकॉज ने बोला था ना दानिश, हरिणी एंड इंदु का जीए में सेम स्कोर आएगा. नाउ दैट आई हैव फिगर आउट कि इंदु का जीए में टोटल कितना है, 20 है. सो यहाँ हरिणी का भी टोटल कितना होगा, यहाँ पे जीए में 20 एंड यहाँ पे दानिश का भी जीए में कितना होगा, 20. सो ये स्कोर आपको मिल गए. नाउ आई कैन गो अहेड एंड फिगर आउट अ फ्यू अदर स्कोर एज वेल, जैसे कि दानिश का. दानिश का फिर टोटल कितना बन गया, 16 प्लस 15 प्लस 20. सो 16 प्लस 15 इज 31. 31 एंड 20 is 31 and 20 is 51. Now 51 is very interesting for me. Why? Because यहाँ notice करो, इसमें हमने दो possibilities लिखी हुई थी ना, 51 या फिर 52. तो अभी जब उसने बोला था ना कि composite score कभी भी same नहीं आएगा, first वाला statement, तो 51 अगर यहाँ पे दानिश का composite score है तो फिर अब अजय का 51 नहीं हो सकता. 51 अगर नहीं हो सकता तो obviously फिर यहाँ पे 19 भी नहीं है. So I can remove this case. यहाँ पे इसका 20 होगा और यहाँ पे कितना होगा इसका, 50. सो अजय का मिल गया 52. बालक अभी भी फिगर आउट करना बचा है. चेतना का इज डन, दानिश इज डन, एस्टर इज डन, फलक इज डन, गीता का भी ये वैल्यू फिगर आउट करना अपने को बचा हुआ है, राइट. अब गीता के लिए सोचते हैं और हरिणी के लिए हम नहीं बता पाएंगे. हरिणी ऑब्वियसली नॉट रिक्रूटेड, अभी फिलहाल कुछ भी हो सकता है. इंदु इज डन एंड जतिन इज डन. नाउ लेट्स स्टार्ट थिंकिंग फॉर गीताज स्कोर इन डब्ल्यू. नाउ अगर आप नोटिस करो तो इसने क्या बोला था, अमंग द फोर रिक्रूटेड गीता हैज द लोएस्ट कॉम्पोजिट स्कोर. ये इंपॉर्टेंट था, गीता का लोएस्ट कॉम्पोजिट स्कोर है. तो चार लोग जो रिक्रूट हुए हैं कितना कितना है, 70, 60 एंड 58. तो ऑब्वियसली फिर गीता का ये जो वैल्यू है, मतलब कॉम्पोजिट स्कोर बनना चाहिए, 58 से नीचे बनना चाहिए, राइट. 58 से नीचे बनना चाहिए. ऑल्सो अगर थोड़े और स्कोर्स को अगर हम देखें, 58 से नीचे जो रिक्रूट नहीं हुए, राइट. तो कुछ स्कोर्स अगर हम नोटिस करें यहाँ पे, जैसे कि दानिश फॉर एग्जांपल, दानिश को भी देख सकते हो आप. बाय द वे दानिश से ऊपर तो आपका अजय पहले मिल जाएगा. अजय, नाउ अजय इज इंटरेस्टिंग फॉर अस बिकॉज अजय का तीनों सेक्शन में 14 से ऊपर है, तो ही कुड हैव बीन रिक्रूटेड. बट इसका मार्क्स कितना आया, 52. मतलब कॉम्पोजिट स्कोर कितना आया, 52. हेंस आई कैन से कि अगर गीता रिक्रूट हुई है तो गीता का अजय से तो ज़्यादा होगा डेफिनेटली, बाकी से तो ज़्यादा होगा ही. मतलब जो बाकी बचे हुए हैं, जैसे चेतना तो इसलिए रिक्रूट नहीं हुई है बिकॉज उसका दो सेक्शन में 14 से नीचे, चेतना को हटाओ. दानिश का 51 है, रिक्रूट हो सकता था, 51 आया है तो नहीं सेलेक्ट हुआ है ना, बिकॉज दानिश से ऑलरेडी अजय का ज़्यादा है जो कि रिक्रूट हो सकता था, राइट. इसी तरीके से फलक का, फलक तो वैसे भी रिक्रूट नहीं हो सकती, हटाओ उसको, राइट. तो अगर यहाँ पे गीता रिक्रूट हुई है, राइट, तो अजय से तो डेफिनेटली ज़्यादा होगा हम बोल सकते हैं, राइट. 52 से ज़्यादा,
52 से ज़्यादा 53, 54, 55 ऐसे कितना हो सकता है ये चेक करेंगे. ऑल्सो 54 नहीं हो सकता जैसे, बिकॉज कॉम्पोजिट स्कोर कभी रिपीट नहीं हो सकता. और चेक करते हैं कि गीता का क्या पॉसिबल है. तो अगर मैं यहाँ पे नोटिस करूँ कि 28 प्लस 6 34 बन रहा है, राइट, 34. अब 34 प्लस, समझना, 34 है इसका करंटली, 34 यहाँ प्लस यहाँ का जो भी स्कोर है, मान लो ए स्कोर किया उसने, ये चीज 52 से ज्यादा होना चाहिए. दिस हैज टू बी ग्रेटर देन इक्वल टू मे बी 53 लिख सकते हैं इसको, 53. तो इसके हिसाब से फिर ए की वैल्यू क्या होनी चाहिए, 53 माइनस 34 दैट इज कितना, 19 आएगा. तो 19 या 19 से ज्यादा होना चाहिए. नाउ या तो 19 हो सकता है या फिर 20 हो सकता था, बट अजय के लिए, देखो एवरी स्टेटमेंट इज रिलेटेड, अजय के लिए उसने स्पेसिफिकली भी आप क्या बोला था, अजय वॉज द यूनिक हाईएस्ट स्कोरर इन डब्ल्यूई. तो अजय का जो ये डब्ल्यूई में 20 आया है वो यूनिक होना चाहिए ना, मतलब और किसी का 20 नहीं आना चाहिए. दैट मीन्स गीता के लिए जो हम कह रहे हैं कि उसका 19 या उससे ऊपर, दैट इज 19 या फिर 20 होना चाहिए, उसमें 20 फिर नहीं अलाउड है. तो फिर गीता का कितना स्कोर होगा, एग्जैक्टली 19 नहीं होगा. इट्स गॉट ब्लर्ड. तो गीता का एग्जैक्टली कितना होगा आपका, 19 ही होगा, राइट. सो दिस हैज टू बी 19, एंड बिकॉज ये 19 है तो फिर इसका टोटल स्कोर भी कितना बन जाएगा, 53, राइट. सो दिस इज डन, एंड नाउ वी कैन नॉट डू एनीथिंग मच अबाउट द अदर वैल्यूज, अभी हम फिगर आउट नहीं कर पाएंगे. सो लीव दिस, दिस इज वॉट वी हैव इन दिस पर्टिकुलर सेट. नाउ वी विल हैव टू गो टू द क्वेश्चंस टू फिगर आउट व्हाट इज बीइंग आस्क्ड. लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट प्रॉब्लम. Which of the following statements must be true? True alert order, right? Must be, definitely true. Jatin's composite score was more than Danish. Okay, Jatin ka 70, Danish ka 51. So this statement is definitely true. Indu scored less than Chetna in DI. So Indu scored less than Chetna. Yes, definitely Chetna ka 19 hai, Indu ka 16 hai. So this is also true. Now options hi dekh lete na, 1 and 2 dono true hai. Ek hi option hai, right? 3 ke around to option bhi nahi banaya. Both 1 and 2 are definitely true. थर्ड वाला चेक करने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि 1 and 2 तो डेफिनेटली सही है. 1, 2, 3 ऑप्शन में वैसे भी नहीं है. आप चाहो तो आप जैसे सेटिस्फैक्शन के लिए चेक कर सकते हो. जतिन स्कोर्ड मोर देन इंदु इन जीए, जतिन स्कोर्ड मोर देन इंदु इन जीए, जतिन का 14, इंदु का 20. अब डेफिनेटली रॉन्ग है, इसीलिए गलत भी है, राइट. सो आंसर टू द फर्स्ट प्रॉब्लम इज ऑप्शन 4. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स मस्ट बी फॉल्स, डेफिनेटली फॉल्स टूट रहे, याद रखना. बाला स्कोर्ड सेम एज जतिन इन डीआई, बाला स्कोर्ड सेम एज जतिन इन डी आई. ओके, जतिन इन डी आई उस ओके 20. नाउ तो हम चेक करना चाहेंगे क्या ये 20 हो सकता है या नहीं हो सकता, राइट. अगर 20 नहीं हो सकता तो ये डेफिनेटली गलत हो गया, तो यही मेरा आंसर बन जाएगा तुरंत से. लेट्स से अगर बाला का यहाँ पे 20 होता तो क्या होता, 20 का डबल 40 आता, 40 और 9 एंड 11 20, तो 40 प्लस 20 60 आता. बट एक प्रॉब्लम है, इंदु का याद करो क्या है, 60 था, तो कॉम्पोजिट स्कोर कभी रिपीट तो हो नहीं सकता, बिकॉज ये 60 नहीं आ सकता तो ये ऑब्वियसली 20 नहीं रह सकते. एंड दैट मीन्स कि फर्स्ट स्टेटमेंट ही आपका तुरंत से मिल गया, इट हैज टू बी फॉल्स, डेफिनेटली फॉल्स, और यही आपका आंसर भी बन जाएगा. सो आंसर टू द सेकेंड प्रॉब्लम शुड बी ऑप्शन 1. आगे तो चेक करने की जरूरत भी नहीं पड़ी, अच्छा था पहले ही ऑप्शन मैच हो गया. ओके, लेट्स मूव ऑन टू द थर्ड प्रॉब्लम. If all the candidates except Ajay and Danish, AND, have different marks and DI. So AND का same हो सकता है, बाकी लोग का क्या होना है, different है. तो वो दिख ही रहा है Ajay and Danish का दोनों का 88 है, बाकी लोग का different होना चाहिए बोल रहा है. And Bala's composite score was less than Chetna's composite score. So Bala का composite score is less than Chetna. 54 से it has to be what? Less. Fair enough, 54 से less रखना है अपने को. देन वॉट इज द मैक्सिमम मार्क्स एट बाला कोड ऑफ स्कोर डी आई. तो इसको अपने को मैक्सिमाइज करना है, बट ओवरऑल 54 से नीचे आना चाहिए. नाउ सोचे कैसे, जैसे करेंटली अगर आप इनका एडिशन देखो, जैसे यहाँ जो भी नंबर होगा उसका डबल होगा, राइट, इवन नंबर बनेगा. 9 का 7 कितना बन गया, 20. तो 20 में एक इवन नंबर जुड़ेगा, इवन स्कोर नहीं बोल रहा हूँ, डबल करने के बाद तो इवन ही बनेगा कॉम्पोजिट स्कोर के कैलकुलेशन में. सो ओवरऑल स्कोर इसका हमेशा मैं डेफिनेटली बोल सकता हूँ कि इवन ही आएगा. तो 54 से नीचे होना है, 53 तो वैसे भी नहीं हो सकता था, 52 के लिए चेक करते हैं. तो अगर इसको 52 बनना था तो 20 के बाद कितना चाहिए होता,
20 के बाद 32 और चाहिए होता, 32 का मतलब यहाँ पे 16 आया होता, बिकॉज डबल करके 32 आएगा 16। बट आपको ये चेक करना पड़ेगा कि किसी और का 16 तो नहीं है, बिकॉज उसने बोल दिया ना क्वेश्चन में कंडीशन एवरी वन हैड अ डिफरेंट मार्क इन DI, तो 16 तो आपका नोटिस करो इंदु का ऑलरेडी है, तो फिर 16 नहीं हो सकता, राइट सिक्सटीन नहीं हो सकता। देन फिर आगे बढ़ते हैं, क्या यहाँ पे 15 हो सकता है, 15 भी नहीं हो सकता, 15 ऑलरेडी प्रेजेंट है, यहाँ पे 14 भी ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो हम नेक्स्ट बेस्ट स्कोर जो हो सकता था 13 के साथ चेक करते हैं, तो 13 का डबल कितना होता 26 होता, और ये 20 है, बस मेरे को ये चेक करना पड़ेगा कि ये स्कोर अलाउड भी है या नहीं, तो 46 क्या किसी का है, नहीं है, सो दिस इज परफेक्टली फाइन, मैं यहाँ पे बाला में 13 का स्कोर दे सकता हूँ, एंड दैट विल बिकम द आंसर टू द थर्ड प्रॉब्लम, राइट। नाउ द लास्ट प्रॉब्लम, इफ ऑल द कैंडिडेट स्कोर डिफरेंट मार्क्स इन WE, सो WE में डिफरेंट मार्क्स होना चाहिए, देन व्हाट इज द मैक्सिमम मार्क्स हरिणी कुड हैव स्कोर्ड इन WE, सो इसमें सबका डिफरेंट होना चाहिए, हरिणी का WE में मैक्सिमाइज करना, राइट, सो आई हैव टू मैक्सिमाइज द स्कोर। तो अब सोचना स्टार्ट करते हैं, सबका डिफरेंट है, मैक्सिमम वैल्यूज क्या क्या यूज़ कर चुके हो, 20 यूज़ कर चुके हैं, 19 यूज़ कर चुके हैं, 18 यूज़ कर चुके हैं, 17 यूज़ करना बाकी है, तो 17 क्या हो सकता है, बस इसको चेक करते हैं, तो 10 प्लस 20 30 ऑलरेडी है, और अगर मैंने 17 रखा यहाँ पे तो कितना हो जाएगा 47 हो जाएगा, लेकिन फलक का 47 है तो ये नहीं हो सकता, 17 के बाद मे बी 16 चेक करना चाहिए, 16 है क्या, 16 तो वैसे भी आपने यूज़ कर लिया है तो 16 नहीं हो सकता, फिर 15 भी यूज़ कर चुके हो, देन 14 बचता है, 14 क्या हो सकता है, तो 10 प्लस 20 30 था, 30 और 14 44 किसी का है, यस नो नहीं है किसी का, दैट मींस 44 मैं टोटल इसका कॉम्पोजिट स्कोर भी बना लूँगा, एंड इसका वो WE में मैं स्कोर भी 14 बना सकता हूँ, सो दैट इज अ मैक्सिमम हरिणी कुड हैव स्कोर्ड इन WE, एंड द आंसर टू द लास्ट प्रॉब्लम दस बिकम्स 40, राइट। सो दिस सेट इज कम्प्लीटली डन, दिस वॉज अ वेरी डोएबल सेट आई वुड से इन माई ओपिनियन, राइट, सो मैक्स टू मैक्स में भी अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो विद ऑल दीज कंडीशंस में भी 12-15 मिनट्स इसी रेंज में मैक्सिमम लगना चाहिए, पीपल जिसको क्लिक करते हैं ना जल्दी से, दिस कैन ऑल्सो भी डन विद इन 10 मिनट्स, ऐसा नहीं है नहीं हो सकता, सबको ये 12-13 मिनट लगेगा, बट इज दैट इज एन एवरेज टाइम आई वुड से, कंफर्टेबली हो जाना चाहिए इवन इफ यू स्ट्रगल अ बिट, बट इफ यू लुक एट द नंबर्स थोड़ा बहुत मैनिपुलेशन है, राइट, दैट फिगरिंग आउट वो वाला पार्ट कि एस्टर इज एक्चुअली द फोर्थ पर्सन 58 है, वो सब मे बी इंपॉर्टेंट है, वो सब मे बी फिगर आउट करने में थोड़ा टाइम जा सकता है, बट येस अ गुड टाइम फॉर दिस वुड बी लाइक 12-15 से जितना अंदर करोगे उतना अच्छा है, राइट, दिस शुडंट टेक 20 मिनट्स आई वुड से इन एन एग्जाम एनवायरमेंट, राइट, 2018 का सेट है, दोस टाइम्स हैड 8 सेट्स टू बी डन इन वन आवर, तो पीपल डिड 4-5 सेट्स, 4 सेट्स में 99% अप्रॉक्सीमेटली पहुँचता था, सो बाई दैट लॉजिक आई एम सेइंग कि अगर आप कुछ सेट्स में टाइम वेस्ट भी किए तो 4 सेट्स आपने लेट से 40 मिनट्स में क्रैक करा होता है, 40-45-42 ऐसा कुछ मिनट्स में होता है, देन दी सेट्स आर एक्चुअली डन इन 12-13 मिनट्स, 10-12 मैक्स टू मैक्स हो जाना चाहिए, राइट, सो इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन जस्ट पुट दैट इन द कमेंट्स, थैंक यू।